वृंदावन घूमने आए पहली बार निधि वन में। और कहाँ घूम लिया? भीड़ ज्यादा है लेकिन अच्छा लगा। साधु संतों की समाधियां बनी है जिन्होंने रात को भगवान कृष्ण और राधा को देखने की कोशिश की है, उन सब की समाधियां बन गई हैं यहाँ पे। वो लोग हैं ये छुप के रात को देखने की कोशिश कर रहे हैं। रास में हाँ। ये लोग छुप के आए थे। अच्छा, उनकी दृष्टि से ये सीधे पत्थर बन गए। पत्थर बन गए। भैया हम लोग निकल चुके हैं निधि वन के लिए और अभी खुला हुआ है। हम लोग जो है मोबाइल नहीं निकालें क्योंकि मोबाइल जो है बंदर छीन के ले जा रहा है। अभी गोप्रो हमने ले लिया है, देखते हैं गोप्रो तो शायद नहीं छीन पाएगा क्योंकि ये छोटा सा है, हाथ में पकड़ के रखेंगे। निधि वन कितनी दूर है? निधि वन 1 किलोमीटर दूर है। भैया निधि वन किधर है? निधि वन इधर है। ये है गलियां, निधि वन की गलियां हैं। बंदर अभी तो नहीं दिख रहे हैं यहाँ। निधि वन जा रहा रास्ता ही है। बहुत भीड़ लग रही है यहाँ तो, पूरा एकदम खतरनाक वाली है। भाई ये सारी भीड़ जो है निधि वन जाने वाली है, पूरा जबरदस्त भीड़ होगी। कहाँ गई सोनी? चलो, ऐसी भीड़ तो कभी नहीं देखी होगी। वृंदावन धाम की भैया बहुत भीड़ हो रही है। भीड़ इतनी ज़्यादा भीड़ हो गई है कि उसको कंट्रोल करने की कोई बहुत ज़्यादा व्यवस्था नहीं है। ये देखिए कदम के सारे पेड़ हैं यहाँ पे। अच्छा, यहाँ से लोग निकल भी नहीं रहे। निकलते रहो तो सही है। बिल्कुल बिल्कुल, आ जाओ। क्या बोलना चाहते हैं? कैसा लगा ये बताओ? वृंदावन घूमने आए पहली बार निधि वन में। और कहाँ घूम लिया? भीड़ ज्यादा है लेकिन अच्छा लगा। मजा आया। अभी हम ऑटो में ही घूमे, उस रिक्शा वाले ने हमें 10 बार एक ही जगह पे घुमा दिया। प्रेम मंदिर घुमा के नहीं आपने? नहीं घुमा। यही गेट बंद। अच्छा, पुलिस वाले से डर के मारे ना, वो इधर ही आए। पहला ये जो दर्शन करने आए, उसके बाद हम नौका बिहार वैष्णो देवी मंदिर जाना बहुत बढ़िया बना। माई को जो बड़ी हम जाते टाइम जाएंगे। वैष्णो देवी गोवर्धन पर्वत गए कि नहीं अभी? गोवर्धन तो बहुत पहले बढ़िया। और अभी वहाँ पे हम लोग नंदगांव गए थे। ये जो पेड़ अभी यहाँ इतनी भीड़ हो रही है ना, वहाँ पे बिल्कुल 13 कदम जगह है, वहाँ पे बिल्कुल भीड़ नहीं है। बिल्कुल आप ऐसे मतलब इससे भी बड़े बड़े पेड़ है वहाँ पे, घूम सकते हैं। हाँ, ऐसे ढका हुआ नहीं, बिल्कुल ओपन है। दिख जा रहा है वैसे, कहीं से भी निकल जा रहा है। थोड़ा सा घुमा लीजिए चारों तरफ। अंदर है ना? चलो।
हुआ है, इसलिए धक्का मुक्की ज्यादा कर दी लग रहा है। टूट गया है इसलिए। इतनी भीड़ आपने कभी नहीं देखी होगी निधि वन में जितनी भीड़ आज है। मुझे तो लगता है कि आज का एक्सट्रीम है इतनी भीड़। हाँ वो लेटा हुआ है, सही कह रहे हो, आराम कर रहा है ना। कितनी शाखाएं निकली है ना, ब्रांचेज। कई जगह तो बड़े बड़े भी हो गए हैं। इसमें से फूल खिले हुए देखिए, आप ध्यान से देख पा रहे हो। अभी घूमे नहीं है, कभी शुरू नहीं हुआ। फूल खिले यूं है। अरे ये किस लिए बना? सीढ़ी से जाते होंगे ना, इतना ऊपर मिट्टी फाड़ के बना। ये कुआं है, कुआं, पानी निकालने के लिए कुआं होगा ना इसमें। तो इतनी ऊंचाई पे बना है ये निधि वन का निर्माण हुआ है। इतना नहाने वहाने के लिए रहा होगा ना ये। शायद ये खोदने के बाद अंदर निकला होगा ये खुदाई में। ये काफी प्राचीन टाइप का होगा ना, ये प्राचीन होगा ये। कुआं ऊपर केवल कंस्ट्रक्शन किया गया, थोड़ा देखो नीचे वाला पुराना वाला दिख रहा है। हाँ चलो भाई, बंदर आना चाहिए। यहाँ से 2-3 रास्ते हो जाते हैं क्या? उधर आराम से जा रहे हैं लोग। भीड़ और खत्म हो गई सब ऐसे भाई, बहुत भीड़ थी और एक लेडीज का तो बच्चा ही खो गया। चलो निकलो, चलो चलो चलिए चलिए, रास्ता खोलिए आप लोग भाई, रास्ता खोलिए। यही लोग तो भीड़ लगा है, लोग जा ही नहीं रहे हैं। चलो ओह, अब जाके थोड़ा सुकून मिला है? अच्छा ये बावली है, बावली कुआं बना, और ये सारे निधि वन के पेड़ हैं। भाई इतनी भीड़ हमने कभी नहीं देखी थी आज तक। और निधि वन में 16,000 से ऊपर जो है पेड़ है ये है। अभी भीड़ भाड़ ख़त्म हो गई है। ये सारे देखिए, ये बंदर बैठा हुआ है बेचारा, मुझे चिंता ही क्यों नहीं हमारा कैमरा। ये देखिए यही है पेड़ वो है। फिर भीड़ हो गई यहाँ, मंदिर आते ही भीड़ हो जाती है, लोगों की श्रद्धा जाग उठती है पहुँचते। से लेके 50 के बीच ऐसा लेना चाहिए। ये देखिए, ये बहुत सारे लोगों की समाधियाँ बन गई है, देख रहे हैं। ऐसा लोग बताते हैं कि जो लोग रात को प्रयास किए देखने के लिए, भगवान कृष्ण का दर्शन करने की कोशिश की, उनकी समाधि बन गई। कोई बता रहा था, चरण पादुका भी बनी हुई है। ये कहाँ समाधि कहीं नहीं दिख रही, सबकी चरण पादुका ही दिख रही है। भाई ये बात हकीकत है कि ये जो समाधियाँ बनी हुई हैं, उन साधु संतों की समाधियाँ बनी हैं जिन्होंने रात को भगवान कृष्ण और राधा को देखने की कोशिश की है। उन सब की समाधियाँ बन गई हैं यहाँ पे। ये बहुत सारे साधु संतों की समाधियाँ बनी हैं। इन लोगों ने देखने की कोशिश की रात को है, वो लोग हैं, उनकी समाधि बना दी गई। और जिनका पता है उनका नाम लिख दिया जाए, जिनका पता नहीं है वो ऐसे लगा दी गई समाधि। जो लोग ये छुप के आए थे ना, हाँ वो लोग हैं ये छुप के आए थे। हाँ, अच्छा, ये छुप के आए थे, वो लोग हैं ये छुप के रात को देखने की कोशिश कर रहे हैं। रास में। हाँ, ये लोग छुप के आए थे। अच्छा, उनकी दृष्टि से ये सीधे पत्थर बन गए। पत्थर बन गए। वो जगह है मगर ये पत्थर लगाए गए, अलग से लगाए गए। अच्छा, अलग से लगाए गए। समझ में आया आपको? हाँ हाँ, समझ गए। भगवान के क्या छुपा हुआ है। उसके बाद जो महाराज होता है ना, हाँ, शिवरात्रि को होता है, किसी की एंट्री नहीं होती है, कोई अंदर नहीं आ सकता। अच्छा, जिसने देखा
शाम को कितने बजे के बाद एंट्री बंद हो जाती है? 12 बजे को यहाँ। हाँ। यहाँ का पता नहीं है, लेकिन महाराष्ट्र का जो टाइम 12 बजे का होता है। अच्छा, अच्छा गोपियों सारी 12-1 बजे यहाँ तो अंधेरा होते होने से पहले ही शायद बंद हो जाता है। हाँ, देखो क्या 7 बजे करीब। 7 बजे, हाँ, कोई नहीं आता। पहले की भी मतलब ये गोपियों के साथ में जो सारी जो रात रचाते थे, हाँ। यहीं पे गाते थे। अच्छा, तो ये चीज़ें मतलब अब क्या है कि सब लोग क्या हो रहा है रात के छुपे आना देखना। हाँ, ये सब देखने की कोशिश कर रहे होंगे क्या चल रहा है। हम भी दर्शन कर ले भगवान को, है कृष्ण भगवान बुला लिए क्या है? वो बंदे हैं जो रात को देखने की कोशिश कर रहे हैं। हमने ये भी सुना है कि जितने पेड़ हैं रात को गोपियाँ बन जाती हैं और भगवान कृष्ण आते हैं रात को यहाँ पे। ये वही क्या, वही ये है ऐसा। ये देखो, इसका हम लोग एहसास कर सकते हैं, हाँ, हाँ। महसूस कर सकते आँख हैं। से हाँ। देख नहीं सकते हैं। जैसे बोला नहीं क्योंकि भगवान तो सब जगह है, बट कोई देख नहीं सकता है। हेलो पाया। सही। तो भाई रात को पूरा प्रतिबंधित हो जाता है, बिल्कुल बंद हो जाता है। जैसे अंधेरा होता है सारा और कोई यहाँ पे आता नहीं है, गेट वोट सब बंद हो जाता है। लेकिन कुछ लोग ज़बरदस्ती घुस के मतलब देखने, लेकिन जिनके मकान है वो तो रात को झांकते ही होंगे। जिनके बगल में मकान है, बड़े बड़े मकान है, बताते हैं क्या बताते हैं आवाज आती है, बांसुरी की आवाज आती है। यहाँ? रात में चोरी छुपे आता है दर्शन करने, उसकी पक्का है। अच्छा, मतलब आवाज़ें आती, घुघरू और बांसुरी की आवाज़ आती है। यहाँ के लोग तो जो अगल बगल बहुत सारे मकान बने हैं, बाउंड्री के बाहर में बहुत सारे मकान बने। चलिए, अभी तो भीड़ भाड़ कम हो गई है, पता नहीं, पर अब हम लोग बाहर की ओर निकल रहे हैं। ये देखिए पूरा निधि वन दिख रहा है यहाँ से। पापा पापा यहीं पे घर ले लेते, शाम को आ जाएगी। चलो, तो भाई निधि वन के दर्शन हो गए और निधि वन के जो कदम के पेड़ है वो सारी जगह को देख लिया। और स्पेशली जो छुट्टी का दिन होता है सैटरडे संडे को बहुत ज़्यादा भीड़ होती, रश होता है। अगर भीड़ भाड़ से बचना चाहते हैं तो उस दिन आना थोड़ा अवॉइड करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा मतलब रश ही हो जाता है, एकदम धक्का मुक्की वगैरह सारी प्रॉब्लम होती है। बाकी दिन आए तो कोई दिक्कत नहीं है। आज स्पेशली बहुत ज़्यादा, आज सेकंड सैटरडे, कल संडे बहुत ज़्यादा भीड़ हो गई है। अभी हम लोग गोकुल जाते हैं, मथुरा जाते हैं, देखते हैं, डिसाइड करते हैं कहाँ जाएंगे हम लोग।